वेल हेलो नमस्ते केमिति अछंती समस्ते। जय जगन्नाथ हर हर महादेव। आज रथयात्रा दिन बहुत भेराइटी पेट्स आछि सब देखिए। कौन कौन आछि मु कहबिनी, जो मैंने देखिए से माने जानी पारिबे। और फार्म रो राउंड अप विभिन्न भेराइटी न्यू पेट्स और कौन कौन आमर एपटे रथयात्रा हुए गोटे छोट ओवरव्यू देखेबी। भल लगिबो वीडियो, जम्मा बोरिंग हबनी। सो कीप ऑन वाचिंग, देखु थांतु। पहरा सीखा बढ़िया कलर सब अच्छा। छुआ फादर मदर बसी कॉकटेल सब गोजी लबर ये किसी भेराइटी पापरान पिजन किसी जीवे स्टोर किसी रहे गोला पिजन ये ब्लैक पेंटेल व्हाइट पेंटेल ब्लैक एंड व्हाइट मुखी अच्छी किसी जीवे स्टोर किसी रही कौन ये अंडा छुआ दौरान भगवान जाने मोर ये फार्म पुराना पेंटेल सब पेंटेल अच्छा ब्लैक और व्हाइट गिनीपिग आउ तार छुआ माने रेबिट रो छुआ और रेबिट रो मदर और फादर। सेडो कौन भल अच्छु गलो को माने रेड ईयर स्लाइडर टर्टल एटा मेल छोटो साइज, फीमेल बड़ा साइज। मेल सब बड़े फीमेल तो साना डॉग्स रो कैनल साइड एटा सोई चंती खाई पी की अमेरिकन पुलिस होई डोरा ओ आराम से सकाल खाना पीना हो जाए। जर्मन शेफर्ड बाहर सेड बीगल लैब रॉट सब शोई चढ़ई बहुत राबंती आमर इे पिग्मी हेजहॉग अफ्रीकन पिग्मी हेजहॉग भल से अच्छा। मिल्की फिश पैरट फिश कलरफुल विडो गोरामी फिश चिकलेट्स इकुआना ढेर दिन तो मुझे गेल फुल करनी खाया पीवा समय दे पारनी तो बहुत शीघ्र फार्म नहीं रागुच बैंक
ये आकार आजिकार भिडटी समाप्त है। जो पेट्स देखी क्या किसी पसंद थे कमेंट करेंगे, रिक्वायरमेंट थे कहे। जो मैंने सब्सक्राइब कर न था प्लीज सब्सक्राइब करंतु, भल लगे टी सब्सक्राइबर्स बढ़ले। आमर इंस्टाग्राम आईडी भी मुझे चाहिए जदि फॉलो भी करें। ओके देन टेक केयर, सी यू, गुड नाइट।